फैक्ट नंबर 1, बंदरों और मनुष्य का 98% डीएनए आपस में मिलता है। फैक्ट नंबर 2, कंगारू ऐसा जानवर है जो कभी पानी नहीं पीता। फैक्ट नंबर 3, शेर की दहाड़ 8 किलोमीटर तक सुनाई दे सकती है। फैक्ट नंबर 4, दुनिया में सबसे ज्यादा मजबूत हड्डी बाघ की होती है। फैक्ट नंबर 5, भालू एक ऐसा जानवर है जो घायल होने पर आदमी की तरह रोता है। फैक्ट नंबर 6, मनुष्य के बाद सबसे समझदार जीव डॉल्फिन को माना जाता है। फैक्ट नंबर 7, सबसे ऊंचा कूदने वाला जानवर कंगारू है। फैक्ट नंबर 8, बिच्छू 6 दिनों तक अपनी सांसें रोक सकती है। फैक्ट नंबर 9, सबसे बुद्धिमान पशु चिंपैंजी है। फैक्ट नंबर 10, सबसे लंबी आयु वाला जानवर कछुआ है।